चलो सो अपने टॉय के बारे में बताओ मुझे। देखो ये क्या ये है हमारा, इसमें ये जो है ना इसको पूरा करना होता है। पहले ना इसको ऐसे दबाओ, ओके फिर इसको दबाओ ऐसे करो, फिर ये चलता है, फिर इसको करो ये घूमता है, ये घुमाए, फिर ये चलता है ऊपर, है ना। ओके फिर ये भी घुमाना होता है, जो है ना ये कहीं जाना होगा ना, इसको ये मैग्नेट वाला है, इसको टैप करना, फिर गाड़ी ऊपर चली जाएगी, फिर जोर से ऐसे। इसको वापस घुमाने, फिर इसके ऊपर आ जाएगा, फिर यार बटन मारने, फिर ये हो जाएगा, फिर ये फिर ये खत्म। ओके नाउ अनबॉक्स। ओके ये तो मैंने एक बता दिया है ना, ये ऐसा कर लेगा इसको, ये पहले ये तो ओके देते कहाँ से टूटा ही हुआ है, तो ये जोड़ना पड़ेगा ना। इतनी सारी चीजें ना मत, इसमें ये मेरा पुराना वाला था ना पाए। चलो पहले ये जोड़ो असेंबल। मेरे साथ से ये जो पहले ये जो निकाल के देते, पहले इसको जोड़ते फर्स्ट, ये इसके दो तीनों बातें होगा, ये तो हो गया। इसको लगाना है इधर और इधर सारा, ये तो लगाइए उल्टा उल्टा, ये सीधा है ना, ये सीधा है। तो लग गया गुड। ये तो लास्ट में लगाइए, ये पूरा काम करेगा, मुझे तो पता है। कहाँ इधर उसको उसके अंदर ही डालना है, ठीक है ठीक है। मैं लगाना था सही से। एंड हाउ डज दिस वर्क? चला के दिखाओ मुझे। पहले ये तो वही ओके ओके आराम से, वो टूटना चाहिए। इसको घुमा, इसको हैंड से नहीं घुमाना, आजकल चेक करो यस इट्स वर्किंग। अब ये ना इधर एक होल है, ये देखो ना, और लगा इसमें हवा में घूम रहा है। रेड वाला था ना, रेड वाला, रेड कहाँ है? रेड कार कहाँ है? वो है ही नहीं, 2 ही कार्स हैं। वो हो सकता है आपके दूसरे टॉयज जो आएंगे ना उसके अंदर पैड है। तो पूरा गया। बनाए वो ग्रीन उल्टा